बता दूं कि मैं आज आया हूँ पवई पहाड़, जिसको झुनझुनवा पहाड़ कहा जाता है। बिहार का बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है ये पहाड़, जिसको झुनझुनवा पहाड़ बोला जाता है। बहुत पहुँचने वाले हैं और रूबरू कराऊंगा आपको झुनझुनवा पहाड़ का, पूरा सैर कराते हैं आपको। बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो स्किप कर देते हैं, सब्सक्राइब कीजिए। देखिए मेरा मित्र सपोर्ट किया, बस पहुँचने वाले हैं। दोस्तों मैं बता दूं कि मेरा दोस्त है वो भूखड़ है। 20 समोसा समथिंग लाया है और साथ में पानी भी, शायद बिस्लेरी वाटर है। तो आइए मैं दिखाता हूँ। भाई दिखा दो क्या खाने वाला है तुम। देखिए हम लोग का ये नाश्ता है, हम लोग नाश्ता करेंगे। देखिए दोस्तों, ये है हम लोग का समोसा का नाश्ता। आप लोग भी आइए कुछ नाश्ता वास्ता लेके, मस्त एंजॉय कीजिए। बहुत मज़ेदार सीन है इधर का। देखिए आप लोग आइए एक बार, इसके बाद समझ में आएगा कितना मज़ा आता है इधर। तो आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग झुनझुनवा पहाड़ का करीब पहुंच चुके हैं और आप लोग को नज़ारा दिखाता हूं। इधर देखिए मेरा फ्रेंड्स लगा हुआ है कुछ खाने पीने में। तो आइए दिखाते हैं आपको। जिस पत्थर में आवाज़ आता है आप देख सकते हैं। दिख रहा है ना, यही वो पत्थर है जिसमें से आवाज़ आता है झनझन का। कभी मौका मिले तो आप लोग भी आइए, घूमिए। इधर देखिए लिखा भी हुआ है झुनझुनवा पहाड़ ऋषियप। ये बिहार औरंगाबाद ज़िला में है। ऋषियप में पोईवा गांव है, इसी पहाड़ में है। यही एक चट्टान है जो इसमें पत्थर मारने के बाद झन से आवाज़ आता है। और ये बहुत पुराना है, मतलब इसको प्राकृतिक का देन बोल सकते हैं। इसमें हम भी पत्थर मार के देखते हैं क्या सच्चाई है। अगर ऐसा मोमेंट होगा तो आप लोग को दिखाता हूँ। पत्थर मारता हूँ इससे पहले, देख सकते हैं। कोई भी पत्थर पे मारने के बाद इस तरह का आवाज़ नहीं आता है। देख सकते हैं झन से आवाज़ आता है। देखिए दोस्तों, झन से करेगा। सुना ना आवाज़ आपने? तो यही है झुनझुनवा पहाड़। आप लोग को मौका मिले तो ज़रूर आइए घूमने। बहुत अच्छा दृश्य है और मैं ज़्यादातर ऐसा ही वीडियो बनाता हूँ जंगल पहाड़ी का। हमको भी बहुत अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं कि बरगद का पेड़ कितना घना है। देख रहे हैं ना दोस्तों? देखिए अब तो ऐसा पेड़ बहुत लुप्त होते जा रहा है धीरे धीरे। देख सकते हैं क्या नज़ारा है। तो
आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये है पवई पहाड़, जिसको झुनझुनवा पहाड़ कहा जाता है। ये औरंगाबाद स्थित पवई गांव में है और ये थोड़ी ऊंची पहाड़ी है, ज़्यादा भी नहीं है। ऊपर महादेव जी का मंदिर है और लोग देख सकते हैं। और थोड़ा सा दिखाते भाई, इधर से देखिए रास्ता है। चढ़ान काफ़ी है लेकिन फिर भी, तो आप लोग आइए, घूमिए अच्छे से। चलिए फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में। टाटा बाय बाय।